3 फास्टेस्ट इलेक्ट्रिक बाइक जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि अगर वो किसी रोड पर अपनी टॉप स्पीड पर चले तो आप उसे ठीक से देख भी नहीं पाओगे। तो चलिए देखते हैं सुपर बाइक्स को। तो नंबर 3 पे है डेमन हाइपर स्पोर्ट प्रो, जो कि 0 to 100 सिर्फ 3 सेकंड से भी कम टाइम में अचीव कर लेता है एंड इसकी टॉप स्पीड है 321 किलोमीटर प्रति घंटे। लिस्ट में सेकंड पोजीशन पे है लाइटनिंग LS218, जो कि केपेबल है 2.2 सेकंड्स में 0 to 100 अचीव करने में एंड इसकी टॉप स्पीड है 350 किलोमीटर प्रति घंटे। अब फास्टेस्ट इलेक्ट्रिक बाइक जानने से पहले ऐसी ही बाइक वीडियोस के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर लो। नंबर 1 वाली बाइक है वॉटसन वॉटमैन। इसके नाम दर्ज है 21 से भी ज्यादा वर्ल्ड रिकॉर्ड एंड इसकी टॉप स्पीड है 470 किलोमीटर प्रति घंटे।